हम इस गाड़ी वाले के पीछे चल रहे हैं, हमें हो गया 2 घंटे और हम कोई वीडियो बनाने के लिए इसके पीछे नहीं चल रहे हैं भाई, नहीं कोई आपको स्टंट दिखा रहे हैं इसके। हम सोच रहे हैं कि कब ये गाड़ी पलटेगा और कब इसको गाड़ी से बाहर निकालेंगे, क्योंकि जिस हिसाब से ये चल रहा है ना, गाड़ी को कभी उधर कर रहा है कभी इधर कर रहा है, तो गाड़ी ये पलटेगा जरूर। लेकिन हम सोच रहे हैं कि यहाँ पे कोई है नहीं नजदीक में, तो बाहर कौन निकालेगा इसको गाड़ी से, इसलिए हमें इसके पीछे पीछे चल रहे हैं। और हमें भी जल्दी है, जल्दी जाना है, तो हम सोच रहे हैं कि भाई फटाफट गाड़ी पलट के एक साइड कर, तो हम भी क्या है तेरे को बाहर निकाल के, अगर एम्बुलेंस को बुलाना पड़ा तो एम्बुलेंस को बुला के हम भी फिर निकले भाई, हम भी हमारा काम करें। अभी बहुत सारे भाइयों के कमेंट